મુંબઈમાં મોનોરો ટ્રેન બે સ્ટેશનો વચ્ચે વીજળી ગુલ ફસાય છે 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 તેવા સમાચારો મળી મળી રહ્યા મુસાફરો આ ટ્રેનમાં ફસાયા તેવી પણ માહિતી રહી ઓક્સિજન નહીં મળતા અને સફોકેશન થતા અનેકો મુસાફરોની તબિયત બગડી છે તેવા પણ સમાચાર પ્રાપ્ત થઈ રહ્યા છે પણ હાલ પ્રશાસન પોલીસ અને ફાયર બ્રિગેડ દ્વારા બચાવ કામગીરી પૂરજોશમાં ચાલી રહી છે

મંગળવારે સાંજે મુશળધાર વરસાદ દરમિયાન મુંબઈમાં મૈસૂર કોલોની અને ભક્તિ પાર્ક સ્ટેશનો વચ્ચે એક મોનોરોલો ટ્રેન રોકાઈ ગઈ હતી જેમાં ફાયર બ્રિગેડ અને અન્ય એજન્સીઓએ ટ્રેનનો ઉપયોગ કરીને બચાવ કામગીરી હાથ ધરી હતી અધિકારીઓએ જણાવ્યું હતું કે તમામ મુસાફરોને હાલ બચાવની કામગીરી શરૂ છે ઉચા ટ્રેક પર દોડતી ટ્રેન ઓછામાં ઓછા એક કલાક સુધી અટવાઈ ગઈ હતી એમ અધિકારીઓએ જણાવ્યું હતું મુંબઈ મોનોરો એક સિરીઝમાં જણાવ્યું હતું કે ટ્રેનને વીજ પુરવઠામાં થોડી સમસ્યા થઈ હતી તેના હિસાબે આ મોનોરો ટ્રેન અટવાઈ હતી મુંબઈ ફાયર બ્રિગેડના ત્રણ સ્નોકર વાહનો ઘટના સ્થળે તેના કરવામાં આવ્યા છે અને બારીના કાચ કાપીને મુસાફરોને બચાવવામાં આવી રહ્યા છે એમ અધિકારીઓ જણાવી રહ્યા છે મુંબઈમાં છેલ્લા બે દિવસથી વરસાદથી પ્રભાવિત થયું છે જેના કારણે મહાનગરોમાં સામાન્ય જનજીવન ખોરવાઈ ગયું છે અને ત્યાં જ આ મોનોરોલ ટ્રેન અટવાતા વધારે પરિસ્થિતિ ખરાબ થઈ હોય તેવા સમાચારો પ્રાપ્ત થઈ રહ્યા છે बंद पड़ना कोई नई कहानी नहीं है मोनो तो हमेशा बंद पड़ता है एक बात अलग है कि इस बार बहुत ज्यादा ओवरलोडेड हो हो गया गया इसकी वजह से कितनी देर फंसे रहे आप की यहाँ पर खड़े होकर के एक घंटा से ज्यादा हो गया और ने किस समस्य, समस्या ये थी की सफोगेशन ज्यादा हो रहा था मैं तो स्थिर था लेकिन बहुत सारे लेडीज जो अभी भी फंसे हुए हैं उनको सफोगेशन हो रहा है बहुत परेशान हो रहे हैं खिड़की तो ये कुछ कांच तोड़े हैं तो तो, तो अभी लास्ट मोमेंट में अंदर से जबरदस्ती तोड़ा है तब जाकर के थोड़ी से हवा मिली है उसको लोकल ट्रेन बंद है वो तो मौसम का एक अपना है कुछ नहीं कर सकते प्राकृतिक आपदा है लेकिन मोनोरेल की जो सर्विस है ना हमेशा से खराब रही है बिल्कुल भी खराब रही है कभी भी इसमें अभी तो गर्दी है तो ठीक है नहीं तो गर्दी नहीं भी रही ना तो भी पब्लिक सेटिस्फेक्शन बिल्कुल भी नहीं मिलता है बीच में कभी भी बंद पड़ती है और अगर कंप्लेन करो फोन नंबर पे तो बोलते हैं कि आपको एक काम करो मैं ईमेल आईडी देता हूँ आप मेल कर दो जब पैसेंजर बीच में अटक जाता है तो वो कहाँ मेल करेगा उसको तो इंस्टेंट रेस्क्यू चाहिए अभी मुझे ये आश्चर्य हो रहा है कि यहाँ आने के बाद भी एक घंटा पब्लिक फंसी रही इतना सफोकेशन था कि बेहोश होने की स्थिति आ रही थी औरतें अंदर में रो रही थी उनको सब मिल करके ढाड़स दे रहे थे कि रुको कुछ नहीं हो जाएगा टीम आ गई कुछ ना कुछ तो करेगी तो ये जो है ना ड्रिल इनका नहीं हुआ है कभी इस ढंग से कि पब्लिक अगर फंस जाए तो हम कैसे इसको उतारें मोनोरेल एवं को ड्रिल करने की जरूरत है कि हम कैसे अभी तो ठीक है अगर आग लग जाती है एक साइड में इंजन में तो क्या होगा आप ये बताओ पहले भी आग का इंस्टेंस आग BMC, BMC की घटना तो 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 पहले भी हुई है अगर आज आग लगती तो क्या होता है एक भी पब्लिक को बचा पाते क्या नहीं बचा पाते सब के सब जल के मर जाते हैं तो थोड़ा सा ड्रिल जो कैसे करना है इसको थोड़ा सा रिव्यू करने की जरूरत है एम को अपने सिस्टम में सुधार लाने की जरूरत है कई जगह सुधार लाने की जरूरत है एक नहीं हर जगह सुधार लाइन अंदर, लाने अंदर की जो, है। जो लोग है वो सुरक्षित है चोट कैसे लगेगी सफोकेशन हो रहा है ऑक्सीजन की कमी हो रही है ऑक्सीजन लेवल कम हो रहा है और वो परेशान करके वो एक दूसरे को टिकाए हुए हैं नहीं तो पसीना पसीना अंदर हवा नहीं जा रही है यहाँ से अनाउंसमेंट कर रहे हैं अंदर के कुछ पता नहीं चल रहा है कि निसे क्या बोल रहे हैं ये स्थिति है आप थे, थे नहीं है आपके। चोट किसी को नहीं है ना चोट आएगी मैंने भगवान किसी को चोट ऐसी हर कोई सुरक्षित घर पहुंचे इसमें ज्यादातर लोग चेम्बूर जाने वाले हैं जो कि रेयरली ही ट्रेवल करते हैं इस मोनो रेल में क्योंकि हार्बर लाइन बंद है वटाला से उन्होंने सोचा चेम्बूर तक जाएंगे आगे के आगे सोच लेंगे पनवेल और बेलापुर साइड के मैक्सिमम पैसेंजर है वो पहली बार चढ़े भी और इस तरह से फंस गए आपका नाम भी से बता दीजिए हरीश प्रसाद मेरा नाम है जी धन्यवाद